हे गाइस, दिस इज सार्थक एंड यू आर वाचिंग मॉडेक्स टेक। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आप कैसे अपनी सिस्टम की पावर को कैलकुलेट कर सकते हो। बहुत लोग आने वाले टाइम में हो सकता है एक पीसी बिल्ड करने वाले होंगे और बहुत लोग यार कंफ्यूज्ड होते हैं, क्या मेरे को अपने सिस्टम में 550 की वॉट की पावर सप्लाई लगानी है, 450 वॉट की लगानी है, 650, 750, तो कितने वॉट की पावर सप्लाई मेरे सिस्टम के अंदर लगनी चाहिए, ये बहुत लोगों का क्वेश्चन होता है। और सीरियसली बताऊं, जब मैं इस चीज के अंदर नया था मैं भी बहुत ज्यादा कंफ्यूज होता था इन सब चीजों को लेके। तो हमें कैसे कैलकुलेट करना है कि हमको कितनी पावर सप्लाई की रिक्वायरमेंट है, तो इस वीडियो के अंदर हम इसी चीज के बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, फटाफट से इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सो गाइस यार, मेरे चैनल के ऊपर ऐसे ही पीसी रिलेटेड कंटेंट के बारे में ही बात करी जाती है, तो अगर आप लोगों का भी इंटरेस्ट है इन्हीं सब चीजों के अंदर तो डेफिनेटली करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही में दबाओ उस बेल आइकन को भी, ताकि मैं फ्यूचर में जो भी नई वीडियो डालूंगा मिल जाएगी आप लोगों को उसके इंस्टेंट नोटिफिकेशन। तो अब हम बढ़ते हैं हमारी मेन टॉपिक की तरफ और बात करते हैं कि हमें किस तरीके से कैलकुलेट करना है इस चीज को। तो इस चीज के लिए मैं आप लोगों को एक वेबसाइट बता देता हूं जो कि आती है सीसोनिक की तरफ से, और इस वेबसाइट के ऊपर आप लोगों को जाना है। इसकी डायरेक्ट लिंक मैं आप लोगों को दे दूंगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, और पूरा मेथड मैं आप लोगों को समझा देता हूं, ठीक है। तो अब हम चलते हैं हमारी कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ। तो अब मैं आप लोगों को पूरा प्रोसीजर बता देता हूं कि हम कैसे वोल्टेज को कैलकुलेट कर सकते हैं अपनी सिस्टम की। तो मैं इस वेबसाइट की जो लिंक है, सीसोनिक की वेबसाइट है, इसकी लिंक मैं आप लोगों को दे दूंगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। वहां से जैसे आप क्लिक करोगे तो आप इस वेबसाइट के ऊपर आ जाओगे। अब आपको यहां पर कुछ नहीं करना है, अपने सीपीयू के ब्रांड को सिलेक्ट करना है। जैसे आपको AMD का है, तो मैं एक फॉर एन एग्जाम्पल आपको बता रहा हूं, अगर आपका AMD का सिस्टम है और आप Ryzen 5 3600 लेने वाले हो, तो पहले तो आपको यहां से सॉकेट सिलेक्ट करना है जो कि आपका AM4 सॉकेट। फिर यहां से आपको CPU सिलेक्ट करना है जो कि हमारा Ryzen 5 3600। तो मैं यहां पर थोड़ा नीचे आ जाता हूं और यहां पर मेरे को मिल गया हमारा 3600, ठीक है। ये सिलेक्ट करने के बाद फिर ये यहां से पूछ रहा है CPU यूटिलाइजेशन, कि हम कितनी उसकी TDP को, मतलब अपना जो CPU है हम उसको कितना चलाने वाले हैं, लोड हम कितना डालेंगे अपने सिस्टम के ऊपर। तो मैं तो यहां से कहता हूं आप पूरा इसको 100% TDP के ऊपर कर दो, ठीक है भाई। हो सकता है आप अपना सिस्टम कभी एकदम फुल यूटिलाइज करने वाले हो, तो भाई कुछ पता थोड़ी है फ्यूचर का, तो इसलिए आप उसको 100% TDP के ऊपर कर देना। अब ये यहां से हमसे पूछ रहा है कि मेमोरी हमको यहां से सिलेक्ट करनी है, ठीक है। तो यहां से मेमोरी सिलेक्ट करने के लिए आप यहां पर 1 पे सिलेक्ट कर लीजिए। फिर यहां से आप जो भी आप जिस तरीके की रैम ले रहे हो, जैसे आप DDR4 रैम, ऑब्वियसली यार आप DDR4 रैम ही लोगे, 2019 में पीसी बिल्ड कर रहे हो तो यहां से आप 8GB रैम की DDR4 मॉड्यूल मैंने यहां से सिलेक्ट कर लिया। और आप जैसे यहां पे 2 स्टिक्स लगाने वाले कॉर्सर वेंजेंस की, ठीक है, तो आपकी 16GB रैम हो गई, तो 2 × 8GB की रैम हो गई हमारी 16GB की। अब हम आ जाते हैं वीडियो कार्ड सेट 1, ठीक है। अब हमको यहां से अपना जो भी ग्राफिक्स कार्ड हम बाय कर रहे हैं वो हमको यहां से सिलेक्ट करना है। जैसे मैं फॉर एन एग्जांपल यहां से NVIDIA सिलेक्ट कर लेता हूं, तो मैं यहां से NVIDIA का एक ग्राफिक कार्ड लगाने वाला हूं। जैसे मैं लगाऊंगा इसके साथ 2060 लगा लेता हूं, या फिर 2060 सुपर, ठीक है। NVIDIA का GeForce 2060 सुपर मैंने इसके साथ लगा दिया है, ठीक है। अब ये मेरे से पूछ रहे हैं क्या मेरे को SLI या फिर क्रॉस फायर करना है, तो जी नहीं, मेरे को नहीं करना है। अगर आपको करना हो, मतलब पता नहीं वैसे कौन करेगा, बट अगर आपको करना हो तो आप यहां से सिलेक्ट कर सकते हो। और अब आपको यहां पर जाना है नीचे, फिर स्टोरेज में। अब जैसे आप यहाँ पे यूज कर रहे हो M.2 SSD, मैंने एक जैसे मान लीजिए एक M.2 SSD सिलेक्ट कर ली। एक मैंने ऐसे सिलेक्ट कर ली SATA वाली SSD, ठीक है। एक मैंने यहाँ से सिलेक्ट कर ली हमारी 7200 RPM वाली ड्राइव, ठीक है। और यहाँ से ऑप्टिकल ड्राइव्स में तो आ जाती है हमारी जैसे CD/VD ड्राइव आ गई, तो अगर आप वो लगा रहे हो तो आप वो भी यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। PCI Express कार्ड आ गए। अब जैसे मान लीजिए अगर आपने WLAN कार्ड लगा लिया तो वो भी मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। मैंने एक WLAN कार्ड भी लगा लिया जो कि हम अपने PCI Express स्लॉट में लगाते हैं। दूसरी, अगर मैं मान लीजिए यहाँ से क्या क्या आ रहे हैं, हमारे फैंस वगैरह आ रहे हैं, LED स्ट्रिप अगर आप वो सब लगा रहे हो तो आप वो भी यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। एक स्टैंडर्ड कीबोर्ड माउस यहाँ से सिलेक्ट हो गया। अगर आप फैंस लगा रहे हो, अगर आपके सिस्टम के अंदर 120 mm के, मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ 120 mm के, यहाँ से मान लीजिए 6 फैन लगा रहे हो अपने सिस्टम के अंदर, तो वो भी मैंने ऐसे सिलेक्ट कर लिया। लिक्विड कूलिंग किट मेरे से ये पूछ रहा है, तो अगर आप अपने सिस्टम के अंदर लिक्विड कूलिंग भी करने वाले हो तो वो भी आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। NZXT का या कूलर मास्टर का आप कौन सा यूज कर रहे हो, आप वो सब यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। मान लो मैंने यहाँ से कूलर मास्टर का मास्टर लिक्विड प्रो 240 मैंने से सिलेक्ट कर लिया और 1 पे कर दिया। कंप्यूटर कितना आप यूज करने वाले हो, मैक्सिमम आप 8 घंटे चला लोगे, इससे ज्यादा क्या चलाओगे, तो आप फिर यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखेगा कैलकुलेट करने का, ठीक है, कैलकुलेट कर लेना है। फिर आपको यहाँ से कैलकुलेट के ऊपर जैसे आप क्लिक करोगे तो ये आपको बता देगा आपके सिस्टम की कितनी पावर रिक्वायरमेंट है। अब मेरे में तो आ गया 441 वॉट्स, ठीक है। तो मैं इसके अंदर जो है
एक 550 वॉट की पावर सप्लाई लगा लूंगा। अब जितनी भी यहाँ पे वॉटेज आपकी लिखी आएगी ना यहाँ पर, ये रिकमेंडेड पीएससी स्टोरेज वो वॉटेज छोड़ो, आप इसको मत देखो, बट मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे जितनी भी लिखी आएगी ना, आपको उससे 100 वॉट ज्यादा लेनी है, या फिर आप 80 वॉट ज्यादा ले सकते हो। अगर आपके यहाँ पे 460 आ जाती है, 470 आ जाती है, तो आप एक 550 वॉट की पावर सप्लाई लेने ना, वो आपके लिए मोर देन इनफ रहेगी। तो आई होप कि वीडियो आपको काफी ज्यादा हेल्पफुल लगी और आपको समझ में भी आ गया हो कि आप कैसे पावर वॉटेज को कैलकुलेट कर सकते हैं अपने सिस्टम की। तो सब्सक्राइब कर लेना हमारे चैनल को अगर नए आ गए हमारे चैनल के ऊपर, और लाइक जरूर कर देना इस वीडियो को। तो मैं मिलूंगा आपसे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए यार थैंक्स फॉर वॉचिंग।